हेलो गाइस वेलकम। आज आम पूर्व भिडियो में कही जे चिक्स आसी जाती ब्रोडिंग ब्रुडर ढाड़े माने दिया रखी दि जाइए। तो संध्या समय मुझे कौन आंटीबायोटिक देवे बोली कही तो केमी कौन दिज्व मोर ब्रुडिंग मैनेजमेंट केमी आपको देखा कही। तो चलतु देखा देखु मोर ब्रुडिंग मैनेजमेंट सेटा गोटे जरी पाल को सेमती कर दिया। देखो कार्डबोर्ड रे साइड गुड़ा को कवर करा जाए कि इटारे टाइट कर दिया जाइए। देखो यहाँ करेन्टर सुविधा ये कर दिखाई ब्रुडिंग रे जमी हिट्र अभाव न हुए। तथापि शीत बहुत हो तो तेणु बल आ गोटे दरकार हो एकाड़े शोचती तो हिट दरकार होनी। तो बर्तमान मु आ गोटे ये सामान नहीं कि आ गोटे होल्डर लगे कि गोटे 200 वाटर बोट आनी बल आनी सेटा को वर्तमान फिटिंग करी। तो फिटिंग गला पर आपन सहित कथा हो देख। तो बॉल टी फिटिंग चाहिए 200 वाटर बॉल वर्तमान खाइबा तो दिया जाइए सान आम दे खाइबा। वर्तमान पानी देदेबा पानी रे आमे एंटीबायोटिक देदेबा जेहेतु डे 2 हो गलानी। तो टेट्रासाइक्लिन हाइड्रोक्लोराइड वाटर सॉल्युबल पाउडर एटा हमर रोची एंटीबायोटिक। या इंडिकेशन देछि कोन लार्ज एंड स्मॉल एनिमल्स एटा दियाइछि क्यों मान को दिया जाय पर पोल्ट्री फार्म रे को रोग यार प्रतिषेधक हिसाब से काम करियो। फाउल कलेरा सीआरडी कोराइजा विभिन्न प्रकार रोग रू ये कौन प्रिवेंशन दे पार। और यार डोजेस यूज कर जदि आम प्रिवेंशन हिसाब से यूज करिया तो कौन 2.5 ग्राम 4.5 लीटर पानी रे। ट्रीटमेंट हिसाब से यूज करवा 5 ग्राम 4.5 लीटर पानी रे। छोट एनिमल को 1 ग्राम 2 केजी बॉडी वेट अनुसार बड़ लार्ज एनिमल्स को 2.5 ग्राम 2.5 ग्राम 15 केजी बॉडी वेट अनुजाई। तो सीटा बर्तमान देवा आम मोर 4.5 लीटर पानी रे 2.5 ग्राम नहीं कि। तो पानी बाल्टी आनी गोटे 4.5 लीटर भाया गोटे बाल्टी रे आम 2.5 ग्राम बर्तमान आपको मिक्स करी पीवाई दबा। तो एथिरे आम पानी आनीछु यार क्वांटिटी होची 4 लीटर। तो आम ए 4 लीटर पानी रे 2.5 ग्राम एंटीबायोटिक पाउडर टेट्रासाइक्लिन पाउडर मिसेकी पीवा पानी दबा। ये दुईटी रहा मोर ड्रिंकर ये दुईटी ड्रिंकर आम पानी पीवाई दबा। तो बर्तमान आम पानी रे टेट्रासाइक्लिन मिक्स करी पीवाई दबा। तो बर्तमान आम पानी रे औषध मिक्स कर देइछंती बर्तमान ड्रिंकर रे ढालिबा। समान भाव में देदेबा वर्तमान तो वर्तमान पानी देदेबा पानी रेडी खाइबा खाई सारी। तो शोष हलानी तो पानी एवं एंटीबायोटिक पानी हो गला पानी 2टा देदेबा से सब पानी पीदे जेहेतु आम 200 को गुड़ाई 2 लीटर पानी 2 लीटर पानी आराम से को रातिटा हो निहाती राति आउ दरकार पड़ोनी सकालू जहाँ आसो देखिए पानी पुणी देवा खाइबा पानी लगेगा। वर्तमान पानी देदेवा पानी
पानी देदेले आ गोटे रिंकर रही नेक्स्ट रिंकरटा देव बर्तमान रिंकरटी देदेव समस्ते नौकरी पानी पानी तो सफिसीयंट देवार अच्छे पानी जमी कौन प्रकार पानी रे कमी रही न था शीत बहुत हो गरम दरकार तो ये आर साइड बस साइड गरम बहुत साइड नहीं चलो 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 आउ गोटे 200 वाटर बॉल आनी देवा 100 वाटर बॉल किसी काम करनी कारण शीत बहुत होती तो काली आउ गोटे वाटर 200 वाटर बॉल आनी लगेदेवा तो बर्तमान आम एंटीबायोटिक पानी देदेले खाया दिया सरी तो रही काम सला आज दिन काम सला तेणु पुणी नेक्स्ट काली सका पुणी आम आसवा देखा पुणी काली सन्धार पुणी एंटीबायोटिक दिज्व तो ये वीडियो मध्य देखा और डे टू डे अपडेट पाइबापी जोड़ी रुहतु धन्यवाद नमस्कार जय जगन्नाथ Sorry, it's DJ.